हेलो गाइस एंड वेलकम बैक टू यूट्यूब चैनल मैन। आज फाइनली हूँ मैं कहाँ पे, और लास्ट वाला वीडियो नहीं देखा हो तो पता कैसे लगेगा कि कहाँ पे हूँ मैं हूँ ग्रेट नोएडा में नॉलेज पार्क 3 एंड अभी जा रहे हैं हम ऑटो एक्सपो देखने। जी हाँ, 10 साल के बाद मेरा जो ड्रीम पूरा हुआ है, 10-11 साल के बाद। आई फाइनली सो एक्साइटेड। मैं यार सुबह निकला था अराउंड बैंगलोर से, रात के 1 बजे करते कराते मैं पहुंचा हूँ नोएडा अराउंड दोपहर के 1 बजे। 12 घंटा लगातार ट्रैवल फ्रॉम दिल्ली टू यहाँ मेट्रो एंड ऑल दैट। लास्ट वीडियो देख लो यार, पता लग जाए कितना हैरेसमेंट हुआ है मेरे साथ। लिटरली टाइम हो रहा है 4:16, मतलब थोड़ा सा घर रह के रेस्ट ले लिया था। जैसे रूम टूर बाद में दूंगा, पहले चलते हैं ऑटो एक्सपो देखने, जिसके लिए मैं यहाँ पे आया हूँ। इतने सालों के मशक्कत के बाद मैं फाइनली, मतलब इतना पैसा खर्चा करना था, फाइनली यहाँ पे आया हूँ। एंड ये सेटअप देख लो, फाइनली इसके लिए लगाया हूँ। आई होप कि ऑडियो क्लियर आ रहा होगा, ऑडियो क्लियर आ ही रहा होगा। नहीं भी आ रहा होगा तो इसको फेंक दूंगा बाहर, ऑडियो क्लियर आना चाहिए। इसमें वीवो एक्स80 प्रो रूम ये है, आशिरा इन नॉलेज पार्क 3 बाद में दे दूंगा। सारा कुछ देखो बिखरा पड़ा है, फटाफट चलते हैं। तो बहुत सारी चीज़ मिस करने वाला हूँ, बहुत कुछ बनाना है, बहुत कुछ बातें करने हैं आपसे, तो फटाफट वहीं चलते हैं, चल के बात करते हैं। सो गाइस टिकट मुझे मिल चुका है, 475 पड़ा है टिकट। अब ये देख लो कितना पार्किंग में गाड़ी, गाइस देख लो गाड़ी हर जगह गाड़ी। लिटरली मुझे वॉक करके भी 5 मिनट जाना पड़ेगा। एंड दिस इज योर बॉय इज लुकिंग लाइक दिस। बाइक सेटअप देख लो, बहुत गाड़ी है। सामने देख लो कौन सी गाड़ी खड़ी है, डिफेंडर। एंड लेट्स गेट इन एंड सी द ऑटो एक्सपो। चलते हैं अंदर। बाप रे गाइस, वहां से एंट्री हुआ है। लिटरली बहुत ज्यादा क्राउड है, अब देखते हैं क्या ही शूट होता है अंदर में। लिटरली हर एक यहाँ पे देख लो कितना कुछ है। पता नहीं स्टार्ट कहाँ से करूंगा, मैं यहीं स्टार्ट करता हूँ। चलिए ईवी से स्टार्ट करते हैं, ईवी से। भाई का फर्स्ट एंट्री है गाइस। चलो ऐसे स्टार्ट करते हैं बस से, ईवी बस। वाह, बैठने का भी जगह है भाई। ओए होए तो गजब है। क्या नहीं है गाइस, क्या नहीं है। ट्रक्स अजूरा, इंजन देख लो, बाप रे 5.3 लीटर इंजन है। चेक दिस आउट मैन। अपने पीछे जो खड़ा है ना, ये देख लो। ओए होए कौन सी कंपनी की है? टाटा। ओए होए टाटा। ओए होए टाटा अल्ट्रा। होए भाई, मजे है तो। Literally guys, I am going mad right now। इतना कुछ है यहाँ पे, देख लो हर जगह। लिटरली क्या नहीं है। टाटा का ट्रक आपने देखा हुआ है, टाटा का ट्रक वीडियोस देखे होंगे, मतलब उसका मैंने रील्स निकाला है ट्रक्स का। भाई क्या गजब ट्रक्स है यार, सीरियसली। आप पीछे देख लो टाटा ट्रक्स वहीं पे है, इसका मैंने वीडियो निकाला है, मतलब नाइस। सारा टाटा यहीं पे है। ऊपर में देख लो वो तो ईवी व्हीकल है। एंड वहां भी चलते हैं आगे में। ये यार ब्लॉक करके रखा है सारा, मतलब अंदर नहीं जाने देगा। बट एनीवेज वहां चलते हैं, उसको कैप्चर करते हैं। दिस इज लुकिंग फैब यार, मजा आ गया देख के। सो गाइस दिस इज सिएरा, जो कि बहुत पहले था। सिएरा आपको याद होगा, सिएरा ईवी। एंड यहाँ तक सीमित है, ये देखिए बैरिकेड यार। दिस इज रियली बोरिंग मैन, तो अंदर तक जाने का मौका ही नहीं मिल रहा है ऐसे। सी दिस, चेक दिस आउट। वाह, इट्स लुकिंग फैब यार। एंड दिस इज
Harrier. Harrier का EV version. Is there no? Yes, see this Harrier. ये देख लो guys, this thing. By the end of this year, all cars are coming. Guys, ये देख लो guys. Oh my God. This is the future of vehicle, automobile sector, man. This is the future, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes ये guys, ये अपना Tiago lovers, this for you. चलो भाई मजे आएंगे. ओए भाई Tiago, ये देख लो. ओए check out the floor lighting, man. मजा आ गया भाई. ओए MG, क्या बात है. इसको भी आएंगे, पहले इसको देख लेते हैं यहाँ से. MG, चलो मेरे भाई MG दिखा दे. ओए गाड़ी तो देखो यार, सबसे पुरानी. अरे यार भैया ब्लॉक कर रहे हैं यहाँ से. शिट मैन, लिटरली मतलब क्या ही बोलूँ मैं. जहर है जहर. ओ भाई इतना क्राउड, इतना क्राउड, इतना क्राउड. सी दिस. सबको फोटो निकालने का, सबको फोटो निकालने. मैं भी निकाल लूँ. So guys, this car is MG Midget. I think बहुत पुराना होगा, बहुत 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 पुराना. किसी का ना किसी का तो होगा. MG born in UK. ये गाइस हैरियर का पूरा सारा कुछ खुल चुका है. As you can see, एयरबैग्स वगैरह दिखाने के लिए. तो एक साइड से नहीं है. Curtain airbags and side airbags and front two airbags. This is Harrier actually. Wow. ये ऐसे गाड़ियों को मैंने कभी देखा नहीं है. आधा बंद है, आधा खुला हुआ है. ये आप देख लो, अगर हैरियर लवर हो तो प्लीज चेक दिस आउट. इतने सारे आपको एयरबैग्स मिलेंगे. थोड़ा सा ऊपर चलते हैं. नीचे से आया मैं, लाइक फ्रॉम हियर. अब पता नहीं ऊपर वाला व्यू देखते हैं. एरियल व्यू, मैंने मेरे हिसाब से एरियल व्यू. चलो ऊपर में कुछ तो होगा. चलो ऊपर से दिखाता हूँ आपको मैं. भाई मजा आ गया देख के यार. टोटल यार ऊपर से देख लो यार. वाओ, भीड़ देख लो गाइस, इतना भीड़ है. बाप रे बाप रे बाप. अरे इसी के लिए गाड़ी भी तो बढ़िया है. ये क्या है, मॉरिस गैराज क्या कर रहे भाई. ओए होए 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 होए. सीरियस ना, ईवी के दुनिया में ईवी बदलने वाला है सारा कुछ यार. चेक दिस आउट मैन. I just gotta get through, cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. लेने से मर्सिडीज का जरूरत ही नहीं पड़ेगा. सारे फेल, किया कार्निवल वगैरह सारा फेल इसके सामने. लिटरली इलेक्ट्रिक. वाह, चक्का देख लो. बाप रे बाप, यहाँ से नजर नहीं आ रहा बट इट्स रियली ह्यूज. और देखो यहाँ पे, यूनिक, नाइस. सेम प्लेटफॉर्म का है. Nice. Wow, hydrogen powered fuel.
चलते गए इस प्लग इन हाइब्रिड में जो कि EHS है, ऊपर लिखा है देखो प्लग इन हाइब्रिड। और ये लगा के तो भाई माइक का आवाज सब प्रॉपर आ रहा होगा, कोई कहना ही नहीं है इसमें तो। चेक दिस आउट मैन। ओहो, रिचार्ज योरसेल्फ विद दिस कार्स। ओए होए होए ओए होए। The next gen MG8. It's a human thing. Oh my God, EHS. Meet Hector, the car that pampers me. There we go. Hello, MG. Good morning. Good morning. It was a beautiful Wow. day. लिटरली वाओ मैन, तो मजा आ गया देख के, हर जगह से वाओ। Please. Relax. ला ला, काफी लेगरूम है, काफी लेगरूम है। चेक दिस आउट। Meet Hector, the car that pampers me. वाह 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 वाह। See, we've got a key. ये देख लो गाइस, ये तो फ्यूचर होने वाली है अभी। सी दिस। अब चलते हैं पीछे, इसके पीछे क्या छुपा है, इसके पीछे ये छुपा है। ओह ओह, check that H2 tank man. Destination Zero. Join us on our journey to decarbonization. Obviously, सही लिखा है इन लोग ने। अब इसको देखते हैं गाइस, रिपोज एनर्जी, इसमें क्या है? What is this? What is this? ओए ओए, एनीवेज देख के मजा आया, लेकिन कोई है नहीं पूछने के लिए। चलो अब बाहर चलते हैं, यहाँ से नहीं, वहां से दूसरा हॉल चलते हैं, वहां पे और कुछ होगा, स्पोर्ट्स कार भी देखना है ना, वो थोड़ी ना मिस कर पाऊंगा मैं। चलो गाइस, जो डिस्प्ले हो रखा है ना यहाँ पे, देख के देखने लायक है रियली। सी दिस। वाह, लिटरली गाइस पत्थर के ऊपर चढ़ा रखा है देखो। अरे बाप रे बाप, अरे बाप। MG ग्लोस्टर, ये देख लो यहाँ पे। ओए तो गाइस इसके अंदर चलते हैं, इसके अंदर चल के बैठते हैं। बहुत तो मैंने बहुत ही बैठ रहे यार, मुझे बैठना। चलो बस के अंदर बैठ के देखते हैं कहाँ से बैठ रहे, पीछे से। स्टार बस ईवी, ये भी ईवी बस है। चलो बैठ के मजे लेते हैं सीट का। वाह, नॉर्मल बस है गाइस, सीरियस। सीट वगैरह बैठ के देखते हैं एक बार। आगे चलता है। सॉफ्ट है, चलो बैठ के देखते भैया। नाइस, सॉफ्ट लवली। चलते हैं यहाँ से घर बस में। चलो भाई दूसरा हॉल में चलते हैं।